मेरी वीडियो को देखकर भी अनदेखा करने वालों, तुम्हारी भैंस का भोसला बहनचोद। साले चूतिए इकट्ठा हो रखे हैं बहनचोद इस दुनिया में। साला सभी जलते हैं बहनचोद एक दूसरे से कि कोई बंदा फेमस ना हो जाएगा। ठीक है, यही कुछ है बहनचोद यहाँ पे रह गया। अबे यार किसी की मदद किया करो, सपोर्ट किया करो भाई। ठीक है, अच्छा लगता है।